एक्सक्यूज मी, क्या नाम है आप लोग का? मेरा नाम धनश्री है। श्री। मैं अमृता। धनश्री, भूमिका, अमृता। अमृता। सोचो दिन में आप अगर ये एज में 4-5 हजार रुपए कमाओगे तो कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं आपको तरीका बताऊं कैसे आप कमा सकते हो। तो है ना, आपको ना इसको ऐसे पकड़ के रखना है और जब मैं बोलूँ ना तभी है ना आपको इसको फटाफट बंद कर देना है। ठीक है? 3, 2, 1। बंद करो। भाई, अरे